Okay, so today basically we are starting with the chapter number 4, that is nuclear power station. Just give me a moment. Sound out. Okay. So basically when we talk about nuclear power station, what exactly come in your mind when we talk about nuclear power station? आपके मन में सबसे पहले क्या ख्याल आता है? जरा chat box में मुझे बताओ. Many of the people or the students will be thinking. I hope I am audible clear to you. Just type yes in the chat box if the audio is clear. Perfect. Okay. Awesome. So now today we are going to start with this nuclear power station. We are understanding how this nuclear power station works, what are the different types of equipments it is being used, what are the different types of boilers, reactors are going to, you know, used in this particular type of power plant, what are the different advantages, disadvantages of this plant, why it is so popular in certain countries, why it is not so popular in certain countries, and what are the different challenges the operators of this power plant is basically facing. So ye sari cheeze aaj hum discuss karne wale hain. Okay, so let's move ahead with the first point for our discussion, that is advantages and disadvantages. So when we talk about the nuclear power station, the certain amount of working which you should know before understanding its advantages. First advantage that we can consider is a low volume of the particular amount of fuel which we are using. For example, like in the classroom which I have discussed with you, that 100 kg of coal, if it is used, the same amount of energy can be generated or converted, we can say, by use of a small piece of uranium. Maybe less than a single gram of uranium can have that much amount of energy which is generated. But apart from that, the another advantage of these plant is that there is no as such burning happening. What is the word? Fossil fuel burning is not happening, and that's the reason. See, whenever I'm asking you that what is a word or something, same in the classroom, you can type this word in the chat box, okay, so that I can understand that yes, you are there, you are specifically attending this lecture and learning from this lecture. Okay, so the first word is that there is a fossil fuel burning in other power plant. In nuclear power plant, it is not going to happening, right? So that is a very first advantage, we can say. There is no burning process, and as there is no burning process, there is a no emission of CO2. But definitely the heat which is generated in the reactor, the amount of heat which is generated in the reactor is leading to certain amount of greenhouse gases emission, but with compared to the thermal power plant, the emission is low. So first advantage we can say is that without very less quantity of CO2, carbon dioxide, is generated in the nuclear power plant. Second and very important advantage is that, as I have already discussed with you, that is high energy density. Now when we talk about the high energy density, is means that the small volume of the fuel is generating large amount of energy. But when we compare it with the other fuels, other power plants, the quantity of this particular nuclear fuel is very much less. Okay, so that is what we call it as a less quantity, higher energy output. Next is called as a, when we talk about the nuclear power station, we can start the reaction, nuclear reaction, and then it can go on for a continuous basis. So as we seen the different types of power demand on the power system, that is one is which is continuously on the system, that is base load power, right? So the nuclear power station can be a reliable source for base load. Okay, then it also be giving you the same amount of energy throughout its life. For example, if the plant is for 500 megawatt and the region has the base load demand of 500 megawatt, then this plant can be useful, because once it is started, the controlled chain reaction of the uranium and the other nuclear fuels, it is going on continuously, and that's the reason it has a very good source of a base load power. Then another advantage which is related with the long operational lifespan, because when we talk about the nuclear reactors, they are generally used for for example, longer duration of their working. It means once it is installed, the problems like blast
or the problems related to the, say for example, there is a nuclear hazard which could have happened. So ye sare nuclear hazards ko prevent karne ke liye wo प्लांट को बहुत ही सिक्योर तरीके से बनाया जाता है एंड दैट इज द रीजन व्हाई द न्यूक्लियर पावर स्टेशंस हैज द स्ट्रॉन्ग से कंस्ट्रक्शन देयर सिक्योरिटी सिस्टम्स देयर सेफ्टी सिस्टम्स एंड बिकॉज ये सब ज्यादा अच्छा होने की वजह से जो लाइफ है उसका वो हम क्या बोल सकते हैं एक्सटेंडेड रहता है इलॉन्ग रहता है सो दैट इट कैन बी हैविंग अ लॉन्ग ऑपरेशनल लाइफ स्पैन सिमिलरली व्हेन वी टॉक अबाउट द अदर पावर प्लांट्स देयर आर चांसेस that those equipments may get rusty, the equipments get chances of getting wear and tear. But for nuclear power station, we are taking care for the nuclear reactors in such a way that there is no any single portion of nuclear radiation reach to the outside public apart from the reactor. So if there is a reactor at one particular place, there will be a several layers of security so that there is no any emission going out of the nuclear power station. Okay, now moving ahead with this, when we talk about the countries where there are high number of demand for the electricity and there is a low availability or low dependency on other fuels, that time we are using this nuclear power station and making our country as independent, okay, in terms of energy requirement. Moving ahead with this, what will be the disadvantages? Now you understood advantages. Say another advantage is that if we compare the cost, that cost will be so much less with compared to the other plants, because when we have the small quantity of the fuel which is generating larger amount of power, that means the smaller quantity and its effect on the power output. So the cost effective is a first advantage, we can say, which we should think of. But there is a challenge of nuclear hazard. There is a challenge of nuclear power plant is facing with the nuclear waste disposal. So there are certain disadvantages also. So let's go for the disadvantages. Meanwhile, in the chat box, type what are the advantages you have understood from this discussion. So you have next 30 seconds for that. No one is typing in the chat box. Okay. Am I audible to you all? Yes. What are the advantages you have seen till now? Just type it in the chat box. First, what is the first advantage? That is, we required a very small quantity of fuel because it has a higher energy density. Okay. Then, if we talk about the higher energy density and a small quantity of the fuel, it means there will be a less amount of transportation of the big quantity. Say, for example, a coal. You need to transport hundreds of tons of coal from the coal mine to the power station. For the uranium, we also need to do a transportation, but the chamber which is used for a transportation will be a radioactive friendly, or other we can say the radioactivity ko bahar na leke jane wala wo transportation system rahega. Also, as we seen in many movies, वो जो मटेरियल है उसको काफी सेफ तरीके से हमें एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा. दैट इज द सेकंड पार्ट. नेक्स्ट, व्हाट अगर हम प्लांट को स्पेस के साथ कंपेयर करेंगे फ्रॉम डिफरेंट टाइप्स ऑफ पावर प्लांट, वी कैन हैव द लेस स्पेस रिक्वायरमेंट फॉर सेम कैपेसिटी ऑफ द प्लांट विद कंपेयर टू द हाइड्रो पावर प्लांट और thermal power plant of the same capacity. Okay. Now, next, we have seen that there is a small cost which is involved about the running cost. The running cost is small, running cost is less for the nuclear power station. Then we have, just give me a moment. Okay. So, moving with this point for the advantages, now we'll go to the disadvantages. Okay. So, what are the disadvantages of this particular nuclear power station is that when we talk about the fuel which is of small quantity, but it is used as a expensive because of mining of the uranium, plutonium, other nuclear fuels are very difficult to recover and it is very difficult to mine them. So that is a very first point, that is the fuel is expensive in terms of its process.
Again, the safety is one of the another concern for the nuclear fuel. Second point is that capital cost for the nuclear power plant is very high with compared to the other power plants, because the cost which is involved related with the safety of the nuclear fusion or nuclear reaction, and how to control that nuclear reaction and stopping it from getting it into a disaster. That is a very important point for the particular nuclear power station. And for that, we need to construct the power plant with a very high security and safety measures. That's the reason the cost, which is related with the construction, it is on higher side. Similarly, not only for construction, also the amount of people working there, the amount of people taking care of the plant is also at the higher side. Then the erection and the commissioning of the plant requires a greater technical know-how, because as you know, the fire which is happening inside the thermal power plant, that can be prevented or that can be layered with the help of fire clays or the fire bricks or the fire insulation. But for nuclear chain reaction, it is not the case. For nuclear chain reaction, we need different types of technical, know-how or technical skills for providing all the construction site material, design, equipments, tools, and the manpower. Because if a single manpower has done a small mistake or kept a small piece of void, we can say, from where the nuclear reaction go out, or we can say it goes out to the public or nearby area, it is going to lead to the disaster. And that's the reason why the manpower is also used there in that particular plant as a very much skilled manpower. Now, next point, which is related with the same disadvantage, is that the byproduct, or we can say in the thermal power plant, it was a ash which is generated. That ash was quite a good, we can say, with compared to the waste which is generated from the nuclear power station. That generation of this radioactive waste is going to create a havoc also. For example, that waste which is generated from this nuclear power station is one of the very much disadvantage for that particular plant. It is not always possible to have nuclear waste, going to some wrong people's hand, and it can lead to a disaster, and that is a disadvantage. Apart from that, it is very rare that nuclear accidents actually happens, but whenever it happens, for example, Chernobyl, you must have seen some documentaries on that. Just imagine the amount of loss that could have happened because of the potential accidents in such nuclear power station. Then we have another disadvantage for this nuclear power station, is that there is a limited amount of fuel which is available of this particular category in the world. So whenever we are doing the mining, it is not like that we have some detectors which are detecting that this place is having the ample amount of uranium. Okay, so we need to go find the stresses of the uranium, and then we look for whether the quantity is sufficient or not. And that's the reason why the nuclear power station requires the fuel which is of less quantity, which is available in the earth. And whenever we are going to search it, whenever we are going to mine it, that time the chances are very less that we will find a good amount of nuclear fuel. Okay. That is another important disadvantage. Then another disadvantage, you must have seen in the news that whenever there is a power plant announced for any region, the local people starts giving you the negative vibes. They start going for saying ki this plant will ruin the ecosystem, this plant will create some problems, and that's how the plant operation, plant installation gets delayed, and people's sentiments also creates a problem for nuclear power station. Moving ahead with this. Now, I hope I'm audible properly to you. Just type yes in the chat box. Now, when we talk about the different aspects of nuclear power station, the government, not only the Indian government, but also the foreign governments also has a point to say about us. For example, you are using the radioactive material for electricity generation, or are you going to use these
material for weapons like bombs, right? So nuclear bombs. So there is a tremendous pressure from the outside of the world, and these outside of the world gives you the pressure for having the standardized operation. And we can say, for example, if the person starts working in a nuclear power plant, that person will be getting a higher salary, because he knows the equipments, and the equipments which are used is not so so well marketed, or rather we can say there is no any kind of standardized procedure for these geopolitical reasons. Now, what do you mean by geopolitical reasons? For example, India has developed one nuclear power plant. Then that technology is very much of confidential. And then if someone wants, some country want to know about that, then there are very less chances that India will open up with the all the documents and designs and all. Similarly, you must have seen that movie of scientist, I am not able to remember that name, in which the team gone to the Russia for something like that, and they take the what is the name of that movie? Can anyone just type in the chat box? Recently, that the name of the scientist, I also don't remember. Parmanu, in that, this R. Madhavan, I think, played the role of that scientist. Which movie was that? I'm not able to sure about. Rocketry, yes. So, you must have seen in that movie that the people go there and they try to, you know, get the things from that people, copying it. So the people of other countries don't give you access to that information easily. So when we talk about the nuclear power station, the work manuals and other things where maintenance, we need to do maintenance of that equipments, right? So if we create a manual in which everything is written that this need to be done, then that document may someone steal, someone will work here as a worker and he may exchange that data. So it is very confidential. And that was increased the, that is basically this reason basically increased the cost of, we can say, the people who are working in that particular maintenance team. So maintenance charges are also high. Then when we talk about nuclear power station, that whenever the chain reaction has started, it is started and it will continue for a longer duration. It is not like that ki aaj मुझे गर्म पानी चाहिए या आज मुझे इलेक्ट्रिसिटी चाहिए इतने इतने क्वांटिटी में और कल मुझे नहीं चाहिए, ऐसा नहीं होगा. अगर एक बार शुरू किया आपने चेन रिएक्शन, तो वो रिएक्शन कंटिन्यू चलता रहेगा. एंड दैट्स द रीजन व्हाई न्यूक्लियर पावर स्टेशंस आर गुड फॉर वी कैन से बेस लोड, नॉट फॉर द वेरिंग लोड. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हमें ध्यान में रखना है. आगे बढ़ते हैं. देन लास्ट वन इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज when we talk about the radioactive material and its disposal, the disadvantage of this plant is that we need to take care of the waste. जैसे थर्मल पावर प्लांट में ऐश का डिस्पोजल का हमें इतना ज्यादा प्रॉब्लम नहीं था. Anyone could have take that ash and build some factory for ash bricks, or maybe it can be added into the cement factories like that. But for nuclear, we cannot do like that. यारे बंगर वाला आ और तू लेके जा, ऐसा सब नहीं चलेगा. तो अपने को वो न्यूक्लियर वेस्ट जो है उसे क्या करना है, डिस्पोज करना ही पड़ेगा. मे बी डीप इन द सी ऑल्सो, दैट वेस्ट जहाँ पे हमने वो न्यूक्लियर वेस्ट डाला है उसका सिक्योरिटी भी हमारा कंसर्न बन जाता है, दैट वी नीड टू सिक्योर दैट वेस्ट डिस्पोजल एरिया. ओके, तो ये एक और पॉइंट है. नेक्स्ट पॉइंट, अभी हम आते हैं हमारे साइट सिलेक्शन के लिए. बट बिफोर दैट वी हैव टू अंडरस्टैंड कि अगर हम न्यूक्लियर पावर प्लांट की बात करेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट इसमें, अगर हम स्कीमेटिक देखते हैं, इसका स्कीमेटिक डायग्राम अगर हम देखते हैं, तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर कौन सा है, सबसे इंपॉर्टेंट ऐसा कंपोनेंट कौन सा है, अगर आपको ये पूछा तो उसका जवाब क्या रहेगा, जस्ट टाइप इट इन द चैट बॉक्स. आप लोग थोड़ा चैट बॉक्स में टाइप करने का आदत लगा दो, आप लोग टाइप ही नहीं कर रहे. हाँ, रिएक्टर, यस, मनोरंजन से रिएक्टर, जनादर आंसू से रिएक्टर. ओके, सो व्हेन वी टॉक अबाउट द रिएक्टर, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही वो चीज है जहां पे रेडियो एक्टिव मटेरियल जो है वो आपके क्या होने वाले हैं, कन्वर्ट होने वाले हैं एनर्जी में. कौन सी एनर्जी में? हीट एनर्जी में. और वो हीट जो है वो जनरेट जहां पे हो रही है बिकॉज ऑफ द न्यूक्लियर चेन रिएक्शन, वो हीट आपके फ्लूइड को या आपके वाटर को बोलिए या आपके वो जो लिक्विड है जिसको वेपराइज करने वाली है, उसको वेपराइज मतलब स्टीम में कन्वर्ट करने वाली है. और वो स्टीम में कन्वर्ट होने के बाद आपको स्टीम टर्बाइन में उसे क्या करना है, सेम एज योर
थर्मल पावर प्लांट, आपको उसे क्या करना है, यू नीड टू यस टेक द मैकेनिकल पावर एंड देन गिव दैट मैकेनिकल पावर टू द सेम शाफ्ट ऑफ विच इज कनेक्टेड टू द अल्टरनेटर. तो अल्टरनेटर का जो शाफ्ट कनेक्टेड है उससे आपको क्या करना है, वो एनर्जी जो है वो क्या करेंगे, उसको मैकेनिकल एनर्जी अल्टरनेटर को एज अ प्राइम मूवर वो टर्बाइन प्रोवाइड करेगा एंड द अल्टरनेटर विल जनरेट इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम दिस मैकेनिकल एनर्जी. आई होप यहाँ तक सबको क्लियर है. बट बिफोर ये सब पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे, वी नीड अ प्लेस, वी नीड अ साइट. तो द साइट सिलेक्शन क्राइटेरिया फॉर दिस पर्टिकुलर पावर स्टेशन इज वन ऑफ द वेरी क्रूशियल यू कैन से, और इट इज वन ऑफ द वेरी मच वी कैन से थॉट ऑफ फ्रॉम डिफरेंट एंगल्स, नॉट ओनली फ्रॉम द बेनिफिट्स ऑफ द लैंड कॉस्ट और बेनिफिट ऑफ द से फॉर एग्जाम्पल वी कैन से बेनिफिट ऑफ द चीप लैंड. इट इज नॉट लाइक दैट. वी नीड टू फाइंड आउट सर्टन टेक्निक्स बाय विच वी कैन एबल टू गेट द साइट सिलेक्शन प्रॉपर. तो फर्स्ट साइट विच इज सिलेक्टेड से फॉर एग्जाम्पल फॉर द न्यूक्लियर पावर स्टेशन इज दैट इट लीड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल इट शुड लीड टू द अवेलेबिलिटी ऑफ द वॉटर. सो वॉट एग्जैक्टली द वॉटर एंड इट्स रोल इन द न्यूक्लियर पावर स्टेशन इज दैट वेन देर इज अ हीट जनरेटेड दैट हीट नीड्स टू बी absorbed by the water because water is a efficient heat absorbent and once the heat is being released from the reactor that heat is going to get used in the steam generator or heat exchanger and then that same water is also used for diluting the the amount of heat which is rise in the reactor. So reactor ka jo life hai wo bhi isse kya hota hai, badhta hai. For example every reactor has its own capacity to handle the x amount of heat and that heat should be transferred through the water. And that's the reason why nuclear power station requires large amount of water. And if the site is near to the sea, if the site is near to the river, then that site will be ideal site for our nuclear power station. Then another point which we discuss about the site selection is that the site should be also give you a geological stability. For example, there should not be any war in between the countries and there is no any damage, that chances of damage during the natural disaster or a war-like situation. ऐसा नहीं कि यूक्रेन और रशिया के बॉर्डर में एक न्यूक्लियर पावर प्लांट लगा दो, मतलब ये एक बॉम्ब डालेगा, ये एक बॉम्ब डालेगा, सब गड़बड़ हो जाएगा या ऐसे ही सब लोग बीच में मर जाएंगे, ऐसा सब हो सकता है. सो जियोलॉजिकल स्टेबिलिटी, जियो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है वो क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है वेन वी आर सिलेक्टिंग द साइट. अभी आप बोलेंगे कि साइट सिलेक्शन तो कंट्री वाइज होता है, राइट? कौन से कंट्री को कहाँ पे पावर प्लांट इंस्टॉल करना है उसके अकॉर्डिंग हम साइट सिलेक्शन करेंगे. बट यस, दे कैन बी डन विद द इंटीरियर पार्ट ऑफ द कंट्री और नॉट इन टू द एरिया जहाँ पे ये जियो पॉलिटिकल टेंशन है, ऐसे जगह पे हम ये नहीं करेंगे. ओके, नेक्स्ट इज प्रॉक्सिमिटी टू सफिशियंट वाटर सोर्सेस फॉर कूलिंग पर्पस. से फॉर एग्जाम्पल अगर पावर प्लांट को पानी की ज्यादा रिक्वायरमेंट है तो अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर इज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट. सेकेंड है कि अगर हमें कुछ एक्सीडेंट्स होता है, फॉर एग्जाम्पल इफ देर इज एनी एसोसिएटेड एक्सीडेंट ऑफ द न्यूक्लियर पावर प्लांट इन टर्म्स ऑफ द रेडियो एक्टिविटी और रेडियो एक्टिविटी व्हाट यू कैन से रिलीज टू द एटमोस्फियर, सो इट शुड नॉट बी नियर टू द हाईली डेंस पॉपुलेटेड एरिया. मतलब क्या कि अगर हमें वहां पे कुछ हजार्ड वगैरह अगर होता है तो वी शुड बी इन अ पोजिशन टू टेक द पीपल आउट फ्रॉम दैट रीजन सो दैट दे कैन बी हैविंग अ लेस डैमेज टू द ह्यूमन बींग्स ड्यू टू दैट एक्सीडेंट. मतलब अगर आजू बाजू में ज्यादा लोग रहने वाले होंगे तो क्या होगा, वहां पे ज्यादा कैजुअलिटीज होंगी. तो अगर हमारा पावर प्लांट का जो साइट है वो अगर हम इंस्टॉल करते हैं या वो हम डिसाइड करते हैं जहाँ पे ज्यादा पॉपुलेशन नहीं होगा तो हम वो साइट को सिलेक्ट करेंगे. देन वी हैव ओके मिस्टर शेख यू विल गेट अ रिकॉर्डिंग, यू कैन सी द रिकॉर्डिंग लेटर आल्सो. ओके, नेक्स्ट इज
next point, which is very important, that transportation facility for the trained people. अगर for example वहाँ पे कुछ लोग installation के काम के लिए आए हैं या फिर वहाँ पर कुछ equipments को हमें वहाँ पे लेके जाना है, heavy equipments है, construction के time पे लगेंगे, workers लगेंगे, तो उनको वहाँ पे लेके जाने के लिए transportation facility जो है वो होना चाहिए. That is another requirement for the site selection. Apart from this, we need to do the environmental impact assessment for that particular site. For example, if we are connecting the site or we are choosing the site for nuclear power station, then it should not be leading to the like for example killing of the large number of trees and then associated ecosystem for the plant. मतलब ऐसा नहीं करना है कि plant हमको किसी जंगल में लगा देना है तो पूरा हम पहले जंगल खराब करेंगे और फिर उसके बाद हम वहां पे प्लांट लगाएंगे, ऐसा नहीं करना है. तो ये ध्यान में रखना है कि हमारे साइट सिलेक्शन की वजह से इन्वायरमेंट के ऊपर कुछ इम्पैक्ट हो रहा है क्या. ऑल्सो देर आर सर्टन एरियाज विच आर रिलेटेड विद द वर्ल्ड पॉलिटिक्स. ओके, वर्ल्ड पॉलिटिक्स के अकॉर्डिंग भी हमें देखना है कि वो पर्टिकुलर साइट में कोई ऐसा प्रॉब्लम तो नहीं है जिसकी वजह से इंटरनेशनल रूल्स एंड रेगुलेशंस जो है वो हैम्पर हो सकते हैं. तो ये अनदर एक अनदर क्या बोल सकते हैं हम, एक पॉइंट है जो हमें ध्यान में रखना है व्हेन वी आर डीलिंग विद द साइट सिलेक्शन प्रोसेस. ओके, देन नेक्स्ट पॉइंट व्हाट वी कैन हैव इज फॉर द पावर प्लांट पॉइंट ऑफ व्यू, दैट देयर शुड बी अ एडेक्वेट लैंड अवेलेबल एट अ वेरी नॉमिनल चार्जेस फॉर यू कैन से फॉर द कॉलोनी ऑफ द एम्प्लॉइज. फॉर एग्जाम्पल देर इज एनी सडन problem of the equipment at the midnight and the people who are working in the plant they are staying, मतलब अभी समझो VT में plant है और लोग बदलापुर करजत कसरा आसनगांव शाहपुर इधर रह रहे, तो उधर से उनको आने को 2 घंटा लगेगा, तब तक वो प्लांट जल के पूरा गड़बड़ हो गया उसका. तो इसके लिए हमें ऐसे लोग जो है जो की एम्प्लॉइज है, वर्कर कैटेगरी में हो सकते हैं, सुपरवाइजर कैटेगरी में हो सकते हैं, इंजीनियर कैटेगरी में हो सकते हैं, तो उनको क्या करना है, हमें ध्यान में रखना है कि इनको नजदीक के नजदीक हम क्या दे सके रहने का व्यवस्था दे सके. सो ये भी एक साइट सिलेक्शन के लिए इम्पोर्टेंट फैक्टर है. आफ्टर दैट एवरी प्लांट हैज इट्स ओन वी कैन से एडवांटेज डिसएडवांटेज तो है ही, बट उनका एक अलग तरीके से एक सिस्टम होता है. फॉर एग्जाम्पल न्यूक्लियर प्लांट जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर रहेंगे, उनके लिए जो लगने वाले गवर्नमेंट के व्हाट यू कैन से गवर्नमेंट के कुछ रेगुलेशंस है या उनके लिए लगने वाले कुछ स्टैंडर्ड्स है, वो सारे गवर्नमेंट के एजेंसीज को क्या करेंगे, फॉलो करेंगे. अभी लोगों का इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, मतलब अगर कोई एक्सीडेंट वगैरह होता है तो आपका पब्लिक के जान को खतरा है, तो इसके लिए गवर्नमेंट ये ऐसे सब कामों के लिए प्राइवेट प्लेयर्स को यहाँ पे एंट्री नहीं देती. ओके, ये भी हमें ध्यान में रखना है. सो मूविंग अहेड विद दिस, नाउ यू हैव द पीडीएफ ऑफ वीके मेहता बुक, राइट? सो फ्रॉम दैट यू विल गो टू द डायग्राम फॉर न्यूक्लियर पावर स्टेशन स्कीमेटिक अरेंजमेंट. इफ यू हैव दैट विथ यू जस्ट गिव मी अ मोमेंट और आई विल शो यू इन द स्क्रीन. ओके, नाउ आई गॉट इट. It is on page number. Okay, got it. Now we will have a look in particular this diagram. Okay, can you able to see the diagram? Just type it in the chat box. Diagram दिख रहा है आपको अभी chat box में? बताओ मुझे. Yes. जनार्दन को किधर moon पे जाना है? अच्छा. Wire कैसे लगाएगा? ठीक है. आगे बढ़ते हैं. Diagram दिख रहा है आपको? Okay. So the schematic diagram is basically include the components like a reactor, then steam generator or we can say heat exchanger, then we have turbine and after that condenser and cooling system for the condenser as we seen in the thermal power plant. Then we have cooling tower. Now this is one particular cycle of that particular water which is used for the कूलिंग पर्पस. तो कंडेंसर में एक साइकिल है देखो, जिसमें रिवर से लिया हुआ पानी कूलिंग वो टावर में जाता है, कूलिंग टावर से ठंडा होके पानी सर्कुलेटिंग वाटर पंप के थ्रू कंडेंसर में जा रहा है, कंडेंसर में वो स्टीम को वापस डीएम वाटर में कन्वर्ट कर रहा है और फिर उसके बाद वो जो गर्म हुआ पानी है वो कूलिंग टावर में वापस आ रहा है. इस सारे साइकिल में जितना पानी का लॉस होता है, व्हाट डू यू मीन बाय लॉस,
मतलब कुछ पानी जो है वो इवेपोरेट हो जाएगा, कुछ पानी जो है वो पाइप में से लीक होके आपको क्या कहते हैं वो ऐसे अपने सिस्टम में से बाहर चला जाएगा। तो ये सारी चीजें जो है वो पानी का हमें मेकअप करना पड़ेगा। ओके, मेकअप मतलब क्या, उसमें ऐड करना पड़ेगा। ओके, गिव मी अ मोमेंट, ठीक है आगे बढ़ते हैं। देन वी हैव नेक्स्ट इज अ स्टीम साइकिल। स्टीम साइकिल या फिर हम बोलेंगे इसको वर्किंग फ्लूइड का साइकिल, जिसमें यू हैव द टर्बाइन एग्जॉस्ट स्टीम गिवन टू द कंडेंसर, देन इट इज बीइंग कन्वर्टेड इनटू अ वाटर अगेन फ्रॉम द स्टीम, देन इट इज गिवन टू द फीड वाटर पंप। फीड वाटर पंप को कनेक्ट करने के बाद वो प्रेशराइज्ड होके हीट एक्सचेंजर में जाएगा। हीट एक्सचेंजर में सेम एज योर बॉयलर दैट वाटर इज कन्वर्टेड इनटू द स्टीम इन अ प्रेशराइज्ड फॉर्म। ओके, प्रेशराइज्ड फॉर्म में क्या है, आपका वाटर का कन्वर्जन हो गया स्टीम में, और नाउ दैट स्टीम इज गिवन टू द टर्बाइन। ओके, टर्बाइन को वो स्टीम मिलने के बाद टर्बाइन घूमेगा और वो अल्टरनेटर को प्राइम मूवर की तरह मैकेनिकल एनर्जी का सप्लाई करेगा, और फिर अल्टरनेटर जो है वो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करेगा, जो हम ट्रांसफार्मर, आइसोलेटर्स और सर्किट ब्रेकर के थ्रू आगे ग्रिड को कनेक्ट करेंगे। ओके, ये हो गया आपका दूसरा साइकिल। तीसरा साइकिल है जो हॉट मेटल आप यहाँ पे देख सकते हो न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर। नाउ ये काफी इंटरेस्टिंग है कि न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर क्या होता है, कैसे होता है, और उसमें से मेटल को पिघला के, वो हॉट मेटल को उसमें से पास करके हम उसे हीट एक्सचेंजर के थ्रू पानी का स्टीम में कन्वर्जन कर रहे हैं। तो ये काफी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि यहाँ पे देखो कोल्ड मेटल जब वो अंदर वापस आएगा हीट एक्सचेंजर के लिए, तो वो कोल्ड मतलब ऐसा नहीं कि उससे ठंडी लगेगी, वो कोल्ड का मतलब है कि वो लिक्विड फॉर्म में रहेगा, बट उसका टेम्परेचर जो है वो पहले के कंपैरिजन में कम रहेगा। एंड इमेजिन द टाइप ऑफ पंप दैट प्लांट विल बी यूजिंग फॉर हैंडलिंग द कोल्ड मेटल और लिक्विड मेटल। ये अगेन थोड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। यहाँ पे डायग्राम देखते वक्त या आप ड्रॉ करते वक्त शायद इस कंसेप्ट का सीरियसनेस नहीं समझ पाओगे, बट हॉट मेटल या हॉट लिक्विड मेटल इसका जो कॉन्टेक्स्ट है वो काफी इंटरेस्टिंग है। तो ये ध्यान में रखो कि यस यहाँ पे लिखा तो है ऐसा, बट एक्चुअल में वो इक्विपमेंट कितना रहेगा, क्या कह सकते हैं, कितना अलग रहेगा या उसमें कितना कैपेसिटी अलग से रहेगा, वो समझना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, नाउ नेक्स्ट पॉइंट जो है उसमें कि ये सारे जो डायग्राम में कंपोनेंट्स है उसका डिटेल्स यहाँ पे दिया है। न्यूक्लियर रिएक्टर में क्या होता है, कंट्रोल रॉड्स होते हैं, फ्यूल रॉड होते हैं, फिर मॉडरेटर होता है। अब इसका क्या फंक्शन है वो देखते हैं। ओके, ये डायग्राम थोड़ा इनलार्ज कर देता हूँ ताकि आपको दिखाई दे रहा है अभी बराबर। ओके, सो देर आर कंट्रोल रॉड्स विच आर यूज फॉर रिड्यूसिंग द we can say attracting all the free neutrons in the reactor. Moderators are used for controlling the speed, which is like water or heavy water or graphite, which will slow down the neutrons which are produced during the nuclear fusion. Now there are chances that we need to कंटिन्यू दिस चेन रिएक्शन एज पर आवर ओन कंट्रोल, या फिर ऐसा नहीं होना चाहिए कि न्यूक्लियर रिएक्शन शुरू हो गया है और वो रिएक्शन अनकंट्रोल्ड हो गया, और जैसे ही वो जिस मोमेंट पे वो अनकंट्रोल्ड हो गया यू आर इनवाइटिंग एन डिजास्टर, इसके अलावा और कुछ नहीं कह सकते। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट है ध्यान में रखना है हमें। देन देयर इज अ कंट्रोल रॉड्स एंड कूलेंट्स। कूलेंट्स आर बेसिकली यूज्ड फॉर रिमूविंग द हीट फ्रॉम द रिएक्टर कोर एंड प्रिवेंटिंग द ओवर हीटिंग, then facilitating the production of steam of water, which is you can see here on the top side, right? The water is added to the heat exchanger and the steam is generated and given to the turbine. Okay, then also the reactor, which you can see here, has a reflectors in the pressure vessel. Now you can see the thickness of that reactor core. वो thickness इतना बड़ा है क्योंकि इसके अंदर से जो radiation है alpha, beta, gamma और free neutrons जो है वो इस particular boundary से बाहर ना जाए. Okay, इसके लिए इतना बड़ा उसको क्या दिया है, protection दिया है. So reflectors भी इसमें use करते हैं ताकि
जो न्यूट्रॉन्स इधर उधर भाग चुके हैं उनको वापस रिफ्लेक्ट करके आपको ये यूरेनियम के ब्लैक वाला जो आपको दिख रहा है, आई होप ब्लैक वाला जो है यूरेनियम का फ्यूल है वो दिख रहा है आपको, जस्ट टाइप यस इन द चैट बॉक्स सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड, यू आर एबल टू सी दिस डायग्राम। तो ये डायग्राम आपको ड्रॉ करना है, ध्यान में रखो, दिस डायग्राम इंडिकेट्स द न्यूक्लियर रिएक्टर। द अर्लियर डायग्राम विच वी हैव सीन वॉज द स्कीमेटिक अरेंजमेंट ऑफ न्यूक्लियर पावर स्टेशन, ये भी आपको ड्रॉ करना है आपके नोटबुक में। तो अभी मैं आपको ये ऑनलाइन क्लास के दौरान नहीं बताऊंगा ड्रॉ करने के लिए, बट आप क्या करो इसको आपके नोटबुक में ड्रॉ करके रखो, इसे एक बार गो थ्रू करो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जस्ट गिव मी अ मोमेंट। देन वी हैव इज अ वर्किंग ऑफ ऑल द अपैरेटस लाइक न्यूक्लियर फ्यूल विच इज गोइंग टू हैव द न्यूक्लियर फ्यूजन एंड इट इज गोइंग, वी आर गोइंग टू कंट्रोल द चेन रिएक्शन। ओके, नाउ व्हेन चेन रिएक्शन इज, इफ इट इज नॉट कंट्रोल्ड, यू नो दैट देयर विल बी अ चांसेस ऑफ hazard, whereas in this nuclear reactor all this process which we have discussed till now is mentioned in this theory part, so you need to go through it along with the diagram. Okay, then we have the heat exchanger. The heat exchanger, which is a we can say the device which is actually converting the heat energy generated in the reactor to the giving it to the water to generate it as a steam. Now, as the volume of the heat exchanger is limited, the steam is pressurized. Now, once the steam is pressurized, it is going to give you the power in terms of pressurized steam, which we are again using it on the turbine. So, turbine pe use karne ke liye hame jo pressurized steam chahiye, wo hame kahan se milti hai? Ye particular reactor ke arrangement se milti hai. Okay, moving ahead with this. Then we have done with the site selection. Na, site selection bhi kiya tha humne. Then we have this numericals, which are not in syllabus. So, yahan tak humne ये पॉइंट को डिस्कस किया था ना, अभी हमारा सिलेबस का एक पॉइंट है जो हाँ ओके वो यहाँ पर है। ओके, नेक्स्ट इज सिग्निफिकेंट ऑफ मॉडरेटर कूलेंट रिफ्लेक्टर्स एंड देयर मटेरियल्स। तो मटेरियल्स एक बार हमने वापस डिस्कस करने हैं। फॉर मॉडरेटर वी आर यूजिंग द ग्रेफाइट एंड हेवी वाटर, कूलेंट वी आर यूजिंग द वाटर, हेवी वाटर एंड लिक्विड सोडियम, दीज आर द कॉमन कूलेंट्स विच आर यूज इन द न्यूक्लियर पावर स्टेशन। Then we have reflectors. Reflectors are like graphite or beryllium. So beryllium is material which is used for reflecting the neutrons. Okay. Now there are certain properties. You can note down this in your notebook that there should be certain properties of that material which is being used in the what you can say nuclear reactor or nuclear power station. What are that properties that these materials should have? The first one is they should have the very high thermal conductivity. So if the heat is generated at one side, that heat should be passed on to the another side without increasing our own temperature. That is called as a high thermal conductivity. Second is न्यूट्रॉन मॉडरेशन कैपेबिलिटी, क्योंकि यहाँ पे न्यूक्लियर पावर प्लांट में ये जो सारा खेल है या हम ये जो बोलेंगे ये पूरा जो सिस्टम है, ये सभी सिस्टम का जो क्या कहते हैं जड़ है या फिर ये सिस्टम का जो पूरा स्टोरी है वो डिपेंड करता है आपके, इस पे डिपेंड करता है न्यूट्रॉन्स पे, यस फ्री न्यूट्रॉन्स पे। न्यूट्रॉन्स पे क्यों डिपेंड करता है? क्योंकि वो न्यूट्रॉन आगे जाके और फ्यूजन रिएक्शन करेगा वहां पे और एनर्जी को जनरेट करेगा, फिर वो उससे और तीन न्यूट्रॉन को क्या करेगा रिलीज करेगा, फिर वो आगे जाके उस मटेरियल को एनर्जी कन्वर्जन के लिए काम पे लगाएगा। तो ये सब जब हम करते हैं तो आपके माइंड में सवाल आएगा कि सर ये कूलेंट भी ग्रेफाइट का है, ये मॉडरेटर भी ग्रेफाइट का है, फिर उसके बाद कौन है ये कंट्रोल रॉड है वो भी ग्रेफाइट का है। तो ये ग्रेफाइट का कितना परसेंटेज एक्सपोजर, व्हाट इज द वर्ड एक्सपोजर, हमें हमारे यूरेनियम को या न्यूक्लियर फ्यूल को देना है, वो डिसाइड करता है कि वो मटेरियल एज अ कूलेंट काम कर रहा है, वो मटेरियल एज अ मॉडरेटर काम कर रहा है, या वो मटेरियल एज अ कंट्रोल रॉड की तरह काम कर रहा है। अभी ये तीनों का काम क्या है वो देखते हैं। कंट्रोल रॉड का काम है अगर कुछ मटेरियल या कुछ वहां पे जो हीट जनरेट प्रोसेस जो हो रहा है वो अगर प्रॉब्लमेटिक है, वहां पे कुछ प्रॉब्लम हुआ और न्यूक्लियर रिएक्टर को हमें बंद करना है, तो इमीडिएटली वो कंट्रोल रॉड जितने भी न्यूट्रॉन उधर प्रेजेंट है
उस सब को एब्जॉर्ब कर लेंगे और बोलेंगे बस अभी काम हो गया, आगे जाके ये रिएक्शन कंटिन्यू नहीं करना। तो ये इसका काम किसका है? कंट्रोल रॉड का। और वहां पे उसको आप बोल सकते हैं कि ये आपके व्हाट यू कैन से न्यूट्रॉन्स का जो स्पीड है उससे कम करने वाला जो काम है वो है मॉडरेटर। स्पीड कम करेंगे मतलब क्या, अगर पहले एक के साथ सीधा तीन बाहर निकल रहे हैं तो वो इसमें से दो ही निकालेंगे या उसमें से एक ही निकालेंगे। सो दो जो है वो इस ग्रेफाइट वाले मॉडरेटर ने क्या किया, एब्जॉर्ब कर लिया। ओके, तो ये होता है काम मॉडरेटर का, ये होता है काम कंट्रोल रॉड का, और ये काम होता है एक कूलेंट का। आगे बढ़ते हैं। एक पॉइंट जो हम डिस्कस कर रहे थे कि वो मटेरियल के प्रॉपर्टीज क्या क्या होनी चाहिए, जो आप शायद लिख भी रहे हो, तो वो होता है हाई थर्मल कंडक्टिविटी, फिर न्यूट्रॉन मॉडरेशन कैपेबिलिटीज, कि वो कितने किस तरह से न्यूट्रॉन्स को मॉडरेट कर सके, और उसके बाद है रेजिस्टेंस टू रेडिएशन डैमेज। अभी रेडिएशन डैमेज का मतलब क्या है कि जैसे रेडिएशन का इफेक्ट वो मटेरियल के इंटरनल स्ट्रेंथ के ऊपर अगर हो रहा है तो वो मटेरियल न्यूक्लियर पावर स्टेशन के लिए काम का नहीं है। मतलब अगर ऐसा कुछ क्या कहते हैं मटेरियल है जिसकी जिसका खुद का अस्तित्व वो रेडिएशन की वजह से अगर वो नहीं रख पा रहा है तो वो मटेरियल हमारे काम का नहीं है। हमारे काम का वो मटेरियल है जो कितना भी रेडिएशन आए वो उससे खुद डैमेज ना हो। और ये सारी प्रॉपर्टीज अगर होंगे तो हमारा न्यूक्लियर रिएक्टर जो है वो सेफ रहेगा और वो इफिशियंटली काम करेगा। ओके, आगे बढ़ते हैं इसी पॉइंट के ऊपर। देन वी हैव मटेरियल्स के बारे में पता चल गया, उसका एप्लीकेशन पता चल गया, उसका मटेरियल का प्रॉपर्टीज पता चल गया। अभी आते हैं 4.5 पे, दैट इज BWR, PWR और कैनेडियन टाइप रिएक्टर। अब ये अलग अलग टाइप के रिएक्टर्स क्या होते हैं सबसे पहले उसके बारे में देखते हैं। व्हेनेवर देयर इज अ न्यूक्लियर रिएक्टर टेक्नोलॉजी, जैसे हमने देखा कि बॉयलर हमने देखा राइट, तो बॉयलर के कौन से टाइप हमने देखे थे जरा मुझे चैट बॉक्स में बताओ। मैं आपका चैट बॉक्स जरा देखता हूँ, कौन से टाइप के बॉयलर देखे थे हमने? हाँ, फायर टाइप नहीं, फायर ट्यूब टाइप एंड वाटर ट्यूब टाइप। सो वाटर ट्यूब एंड फायर ट्यूब बॉयलर जैसे थे उसी प्रकार से यहाँ पे रिएक्टर के भी टाइप है। तो सबसे पहला है BWR। BWR स्टैंड्स फॉर बॉइलिंग वाटर रिएक्टर। ओके, बॉइलिंग वाटर रिएक्टर का फंक्शन क्या है, हाउ इट वर्क्स, ये सारी चीजें अभी हम थोड़ा स्टडी करेंगे। जब भी हम बॉइलिंग वाटर रिएक्टर के बारे में बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हमें ध्यान में रखना है कि इसमें वाटर जो है वो कूलेंट और मॉडरेटर का काम कर रहा है। तो बॉइलिंग वाटर रिएक्टर में पानी जो है वो आपका कूलेंट का भी काम कर रहा है और मॉडरेटर का भी काम कर रहा है। जो रिएक्टर कोर है वो उस पानी को गर्म कर रही है। मतलब क्या, जो यूरेनियम का हमने वहां पे रॉड देखा था जहां पे ये चेन रिएक्शन हो रहा है, वो रॉड, वो हीट जो जनरेट हो रही है रिएक्टर के कोर में, वो उस वाटर को क्या कर रही है, ट्रांसफर की जा रही है, और वो इमीडिएटली वहां पर जो पानी है, एक बार उसको इतना लार्ज क्वांटिटी का हीट जब मिलता है तो वो पानी का इमीडिएटली क्या बनेगा, स्टीम बनेगा, और वो स्टीम हम क्या कर रहे हैं, हमारे टर्बाइन को प्रोवाइड कर रहे हैं। ओके, सो इट इज कॉल्ड एज अ बॉइलिंग वाटर रिएक्टर। उसके बाद सेकेंड जो है, जस्ट गिव मी अ मोमेंट, हाँ अभी इसमें एक और पॉइंट है कि बॉइलिंग वाटर रिएक्टर में जो आपका रिएक्टर कोर है उसमें यूरेनियम जो है वो इनरिच्ड यूरेनियम के जो फ्यूल रॉड्स है वो रखे गए हैं। इन फ्यूल रॉड्स में न्यूक्लियर फिशन जो है वो होता है और वो हीट जनरेट करते हैं, और वो हीट जो जनरेट हुई है वो नियर बाय वाटर से हम आगे स्टीम में कन्वर्ट करके और उस पर्टिकुलर स्टीम को टर्बाइन पे इम्पेंच करके चलाते हैं। तो अभी इसका एडवांटेज क्या है, अगर हम बात करेंगे एडवांटेजेस की, तो ये सबसे पहले एडवांटेज क्या लगता है आपको, कैन एनीवन टेल मी इन द चैट बॉक्स? ये थोड़ा सिंपल है, BWR बॉइलिंग वाटर रिएक्टर जो है ये थोड़ा सिंपल है, लग रहा है आपको? जस्ट टाइप यस इन द चैट बॉक्स। आपको थोड़ा चैट करने को आसान है या नहीं है? आर यू ऑल जॉइंट फ्रॉम मोबाइल और डेस्कटॉप? कैसे कनेक्ट किया आपने, मोबाइल से किया तो यू कैन यूज इट राइट। ओके, सो चैट बॉक्स में टाइप करो यस अगर आपको लगता है कि बॉइलिंग वाटर रिएक्टर जो है वो थोड़ा सिंपल है। जो भी हमने सुना, क्या सुना, रिएक्टर है इनरिच यूरेनियम का, फ्यूल रॉड है, और वो फ्यूल रॉड आपको क्या कर रहा है, एनर्जी दे रहा है, वो पानी को उबाल रहा है, और पानी को उबालने के बाद
वो स्कीम में उसका कन्वर्जन कर रहा है। देन वी हैव अनदर, सिंप्लिसिटी के अलावा और क्या एडवांटेज हो सकता है इसका, उसमें बहुत सारे कम कंपोनेंट्स है। तो अगर कंपोनेंट्स कम है मतलब कंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस कॉस्ट कम हो गया, राइट। बट इसके साथ एक डिसएडवांटेज भी है बॉइलिंग वाटर रिएक्टर का, वो क्या है कि जो स्टीम हम डायरेक्टली रिएक्टर में प्रोड्यूस कर रहे हैं वो क्या हो रहा है, डायरेक्टली हम टर्बाइन को दे रहे हैं। टर्बाइन को देने की वजह से ये जो हमारा टर्बाइन और उसके आजू बाजू वाला एरिया है वो रेडियो एक्टिव होने का चांसेस है क्या? आपको लगता है वहां पे रेडियो एक्टिविटी हो सकता है? आर यू एबल टू कनेक्ट विद मी ऑन दिस टॉपिक? ओके, तो इसके बारे में कुछ नोट्स है जो मैंने अभी ग्रुप में शेयर करूंगा थोड़ी देर में, सो दैट यू कैन राइट इट डाउन इन योर नोटबुक, सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड द वर्किंग प्रिंसिपल ऑफ दिस टाइप्स ऑफ रिएक्टर्स, PWR, PWR एंड CANDU रिएक्टर्स। तो ये रिएक्टर्स जो है, फर्स्ट ऑफ ऑल जो फर्स्ट वाला हमने देखा कि वो है BWR, बॉइलिंग वाटर रिएक्टर, वो काफी आसान है, बट उसका डिसएडवांटेज है कि यहाँ पे रेडियो एक्टिव जो आइसोटोप्स है उनके लिए अलग से सेफ्टी का जरूरत है, क्योंकि टर्बाइन के एरिया से वो स्टीम के साथ वहां पे आ सकते हैं, वहां से लीकेज वगैरह हो सकता है। ओके, नाउ नेक्स्ट इज प्रेशराइज वाटर रिएक्टर। प्रेशराइज वाटर रिएक्टर इज PWR, जैसे BWR था वैसे अभी हम देख रहे हैं PWR। इन प्रेशराइज दिस वाटर रिएक्टर टाइप ऑफ न्यूक्लियर रिएक्टर वी हैव सिमिलर कॉन्फिगरेशन बट वी हैव डिफरेंट ऑपरेशन। फॉर एग्जाम्पल द वॉटर लूप विच वी आर यूजिंग फर्स्ट इज एट हाई प्रेशर, मतलब क्या, एक पानी है जो बॉइल हो रहा है बट उसका जो कन्वर्जन है वो स्टीम में नहीं हो रहा है, मतलब क्या, वो बॉइलिंग टेम्परेचर तक पहुंच रहा है, राइट, बट उसका स्टीम में कन्वर्जन नहीं हो रहा है। अभी ऐसा कब होता है मुझे बताओ जरा, चैट बॉक्स में बताओ तो भी चलेगा। जब भी हम पानी का प्रेशर बढ़ाते हैं तो उस समय पर उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो बढ़ जाता है। जैसे जैसे प्रेशर इंक्रीज होगा वैसे वैसे बॉइलिंग टेम्परेचर जो है, बॉइलिंग पॉइंट जो है वो चेंज हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो जितना ज्यादा प्रेशर उतना ज्यादा बॉइलिंग टेम्परेचर, मतलब अगर स्टीम पहले हम 100 डिग्रीज पे ले रहे थे, प्रेशराइज वाटर रिएक्टर की वजह से, प्रेशराइज वाटर होने की वजह से हम वो पर्टिकुलर पावर प्लांट का जो टेम्परेचर है वो हाई टेम्परेचर पे यूज कर सकते हैं। यस, प्रेशर इज इंक्रीजिंग, टेम्परेचर ऑल्सो इंक्रीजिंग, पीवी इक्वल टू एनआरटी। यस, ये काफी यूनिक है ये जो पीवी एनआरटी वाला जो है फॉर्मूला जनार्दन, बट इसमें ये ध्यान में रखना है कि अगर हमने प्रेशर इंक्रीज किया तो हमें ज्यादा टेम्परेचर मिलेगा। ज्यादा टेम्परेचर क्यों चाहिए हमें, क्योंकि वहां पे सोर्स में ज्यादा एनर्जी है, सोर्स का टेम्परेचर 2000, 3000, 10000 के आसपास अगर है और तुम उसको प्रेशराइज की वजह से और क्या कर सकते हो, कैपेसिटी से उसमें हीट जो है वो एब्जॉर्ब कर सकते हो, तो जो पहले समझो 10,000 लीटर पानी लगता था अभी वही काम शायद 6,000-7,000 लीटर पानी में होगा, लाइक दैट, बट उसका प्रेशर क्या होगा, ज्यादा होगा, हाई प्रेशर होगा। उसके बाद द हीट विच इज एब्जॉर्ब बाय दैट प्रेशराइज वाटर कैन बी ट्रांसफर्ड टू द सेकेंडरी लूप विद द हेल्प ऑफ हीट एक्सचेंजर, क्योंकि हम लोग प्राइमरी लूप और सेकेंडरी लूप की बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि एक जो वाटर है उसका बॉइलिंग पॉइंट हाई है और उसका कंडीशन है कि वो पानी जो है वो प्रेशराइज है, सेकेंडरी जो है उसमें स्टीम जनरेट हो रहा है, मतलब हमने क्या किया, जो रेडियो एक्टिव मटेरियल के साथ जुड़ा हुआ है पानी उसको हमारे टर्बाइन और पानी और स्टीम के साथ क्या किया, अलग किया। मतलब अगर स्टीम से टर्बाइन को चलाना है तो स्टीम सेकेंडरी लूप से आएगी और स्टीम को जो क्रिएट करने वाला एनर्जी है वो फर्स्ट लूप से आएगा, जैसा कि हमने BWR में देखा था कि वो डायरेक्टली किसमें यूज कर रहा है, पानी के स्टीम होने के प्रोसेस को टर्बाइन के साथ यूज कर रहा है। यहाँ पे क्या होगा, वो पहले पानी खुद गर्म होगा और फिर उसके बाद वो दूसरे पानी को गर्म करेगा और फिर उसका स्टीम बनेगा एंड देन इट स्टीम यूज गोइंग टू द टर्बाइन। ओके, तो एक लेयर बीच में ऐड हो गया। अगर हम एडवांटेजेस की बात करेंगे तो क्या इसमें सेफ्टी फीचर थोड़े इंप्रूव हुए ऐसा लगता है आपको? न्यूक्लियर रिएक्शन अगर हो रहा है वो हमने इसको फिजिकली सेपरेट किया है ऐसा लग रहा है आपको? हेलो, आई एम ऑडिबल टू यू? ओके, नाउ नेक्स्ट पॉइंट जो इसके साथ हम डिस्कस कर सकते हैं दैट इज डिसएडवांटेज। क्या डिसएडवांटेज हो सकता है? एडवांटेज तो हमने देखा कि हमने इसको फिजिकली क्या किया, सेपरेट किया, बट अगर कुछ कंटेमिनेशन होता है तो वो तभी हो सकता है कि वो हीट एक्सचेंजर के अंदर कोई लीकेज हो और प्रेशराइज वाटर होने की वजह से अगर लीकेज होगा
तो हाई प्रेशर साइड से लो प्रेशर साइड पे वो लीकेज ट्रांसफर हो सकता है, मतलब अगर लीकेज होता है तो रेडियो एक्टिविटी बाहर आने का चांसेस इसमें है, इसमें है प्रेशराइज वाटर रिएक्टर में। ओके, यहाँ तक क्लियर है आई होप। उसके बाद जो थर्ड टाइप है उसे कहते हैं कैंडू, ये एक शॉर्ट फॉर्म है, कैनेडा डेटोरियम यूरेनियम। ये ऐसा रिएक्टर है जिसको पहले कनाडा में डिजाइन किया गया, डेवलप किया गया, और डिटेरियम ऑक्साइड मतलब हेवी वाटर, ये पानी का वाटर का एक आइसोटोप है, उसके साथ इसे मॉडरेटर और कूलेंट की जैसा यूज किया। हेवी वाटर के जो प्रॉपर्टीज है वो आपके रेगुलर पानी जैसे ही होते हैं, पर उसमें जो आपका हाइड्रोजन आइसोटोप है ड्यूटेरियम, उसका प्रपोर्शन ज्यादा होता है, और उसकी वजह से इसका जो न्यूट्रॉन मॉडरेशन का जो कैपेसिटी है या न्यूट्रॉन मॉडरेशन का उसका जो इफेक्टिवनेस है वो बढ़ जाता है। अब जैसे जैसे ये न्यूक्लियर फिजिक्स में आप स्टडी करते जाओगे तो आपको एटम नंबर, एटॉमिक नंबर, देन मास नंबर, एंड देयर आर मेनी सच नंबर्स, एंड वी कैन से डिफरेंट काइंड ऑफ आइसोटोप्स, फिर एक ही मटेरियल, एक ही सब, और उसका न्यूक्लियर जो न्यूक्लियस है उसका क्या कहते हैं, उसका स्ट्रक्चर अलग है, और फिर वो उसके अलग प्रॉपर्टीज दिखाता है। ये सब बहुत सारा इंटरेस्टिंग चीजें इस न्यूक्लियर फिजिक्स के ब्रांच में है, तो जिसको जिसको इसमें इंटरेस्ट है दे कैन गो सर्च अबाउट इट, गो रीड इट, बट ये काफी इंटरेस्टिंग है। अगर आपको इसमें इंटरेस्ट नहीं आ रहा है ना तो हम बोल सकते हैं कि हाँ ठीक है, नहीं भी आ सकता है, ऐसा जरूरी नहीं कि आना ही चाहिए, बट अगर है तो ये काफी इंटरेस्टिंग है, और अगर नहीं है तो बस आप इतना सारा चीजें ध्यान में रखो, ज्यादा इसके ऊपर सोचो मत, क्योंकि अगर आप सोचने गए और इंटरेस्ट नहीं है तो ये बहुत सारा कंफ्यूजन आपके माइंड में क्रिएट कर सकता है। आइसोटोप मतलब क्या, हाइड्रोजन जैसे ही एच है, दो ही न्यूट्रॉन है, दो ही इलेक्ट्रॉन है, फिर भी अलग कैसे, न्यूट्रॉन अलग है तो फिर उसका प्रॉपर्टी कैसा चेंज होगा, बहुत सारे सवाल आपके माइंड में आएंगे। तो अगर इंटरेस्टिंग है, आपको लग रहा है तो गो थ्रू इट, अगर नहीं लग रहा है तो इसको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू की वजह से इसको थोड़ा ज्यादा डीप में मत जाओ, क्योंकि अगर गए तो इंटरेस्ट लेके जाओ, काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बट अगर नहीं समझ में आ रहा है तो थोड़ा आपको टाइम देना पड़ेगा इसके लिए, ठीक है। सो कैंडू रिएक्टर्स में ये ध्यान में रखना है कि दे आर ऑपरेटिंग एट द लो प्रेशर विद कंपेयरिंग विद द PWR रिएक्टर, और वी कैन यूज एनी टाइप ऑफ फ्यूल इन दिस बिकॉज हेवी वाटर हैज अ हायर कैपेसिटी, और वी कैन ऑल्सो एड एडिशनल फ्यूएल विदाउट स्टॉपिंग द रिएक्टर। या इसका अलग एक खासियत है कि हम इसका रिफ्यूलिंग भी कर सकते हैं। सिमिलरली जो फ्यूजन होता है, फ्यूजन रिएक्शन होता है, उससे हम एक नया क्या कहते हैं, वी कैन से नया टाइप का रेडियो एक्टिव फ्यूल वो भी जनरेट कर सकते हैं, ऐसा भी इसका एक खासियत है। सो सस्टेन चेन रिएक्शन तो इसमें होगा ही। नाउ व्हाट डू मीन बाय सस्टेन चेन रिएक्शन, एनीवन? आई एम ऑडिबल टू यू ऑल? ओके, जैसे चेन रिएक्शन है वो कंटिन्यू होगा, बट यहाँ पर एक चीज ध्यान में रखनी है कि उसके साथ साथ एक नया फ्यूल भी जनरेट होगा। ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है, मतलब ये यूरेनियम को जैसे न्यूक्लियर वेस्ट जनरेट होता है, वैसे इसमें से एक अलग फ्यूल प्लूटोनियम भी उसमें से हम जनरेट कर सकते हैं। ये इस पर्टिकुलर कैंडू रिएक्टर का खासियत है। देन जो स्टीम हमने जैसे हीट एक्सचेंजर का यूज किया था, सिमिलर टाइप में कैंडू रिएक्टर्स में भी हम हीट एक्सचेंजर का यूज करेंगे, उससे स्टीम जनरेट होगी। स्टीम जो है वो टर्बाइन को ड्राइव करेगी और इलेक्ट्रिसिटी हम जनरेट करेंगे। तो आई होप यहाँ तक ये तीनों टाइप ऑफ रिएक्टर्स के बारे में आपको पता चल गया है। BWR रिएक्टर क्या करता है? BWR रिएक्टर इज यूजिंग द वॉटर, कनेक्टिंग इट टू द रिएक्टर कोर, हीट एब्सॉर्ब करता है। जैसे ही इतना लार्ज अमाउंट ऑफ हीट एब्सॉर्ब करेगा, पानी पानी नहीं रहेगा, बाफ बन जाएगा, स्टीम बन जाएगा, और वो स्टीम टर्बाइन को डायरेक्टली हम क्या कर रहे हैं, दे रहे हैं। कॉम्प्लेक्स नहीं है ये BWR, तो थोड़ा सिंपल है, सस्ता भी, सस्ता नहीं बोल सकते, बट एप्लीकेशन वाइज थोड़ा आसान है, तो ये इसका खासियत है। बट डिसएडवांटेज क्या है, न्यूक्लियर रेडियो एक्टिव मटेरियल टर्बाइन के साइड में जाएगा, कंडेंसर के साइड में जाएगा, तो रेडियो एक्टिव मटेरियल बाहर आने का, लीक होने का चांसेस जो है वो बढ़ जाएगा। मतलब अगर वहां पे किधर पानी गिरा हुआ है तो वो पानी से दूर रहने, रहने का मतलब, ठीक है, क्योंकि उसमें से रेडियो एक्टिविटी बाहर आ सकती है। अच्छा, अपार्ट फ्रॉम दैट एक इंटरेस्टिंग बात है, ये न्यूक्लियर पावर प्लांट में जो लोग काम करते हैं उनको एक ऐसा मशीन
मशीन दिया जाता है, एक इक्विपमेंट ऐसा दिया जाता है, वो ऐसे लगाते हैं उनके बॉडी पे। उनको पहले तो सूट रहता है पूरा, वो रेडियो एक्टिव मटेरियल को रिफ्लेक्ट बैक करता है रेडियो एक्टिविटी को। और ये ऐसा मटेरियल यहाँ पे रहता है, इसमें वो नंबर आता है कि ये एरिया में कितना रेडियो एक्टिविटी फैला हुआ है, और वो नंबर अगर ज्यादा है तो उस एरिया में जाने का नहीं। और इनके साथ एक और अच्छा चीज क्या होता है ना, कि अगर उन्होंने कुछ काम करने के लिए वो पावर प्लांट में गए मेंटेनेंस वगैरह काम के लिए, तो फिर वो 4-5 दिन उनको अलग से आइसोलेट रखते हैं। ये भी अलग चीज है, मतलब देयर आर इंटरेस्टिंग थिंग्स अबाउट द न्यूक्लियर पावर प्लांट। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो बॉइलिंग वाटर रिएक्टर, प्रेशराइज्ड वाटर रिएक्टर और कैंडू रिएक्टर, इसके बारे में आई होप हमने सब डिस्कस किया है। अभी हम आते हैं काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर, कि जब भी हम न्यूक्लियर पावर स्टेशन से पावर तो जनरेट कर लिए, अब इसका जो वेस्ट बचेगा उसे डिस्पोज कैसे करेंगे। तो अलग अलग टाइप के डिस्पोजल मेथड्स हमारे पास है अलग अलग टाइप के वेस्ट के लिए। तो सबसे पहला टाइप है सॉलिड वेस्ट। तो न्यूक्लियर पावर स्टेशन का सॉलिड वेस्ट जो है वो बचा हुआ यूरेनियम या यूरेनियम फ्यूजन होने के बाद जो कुछ मेल्ट होने के बाद जो बचता है वो सारी चीजें, उसके बाद कुछ न्यूक्लियर फ्यूल रॉड्स है जो पूरे तरीके से इन्होंने यूज नहीं किए है, बट उसके अंदर जो न्यूट्रॉन है वो उसने उस मटेरियल को अभी रेडियो एक्टिव नहीं रखा है उतना कैपेसिटी का जितना वो होना चाहिए। तो ये सारी रेडियो एक्टिव मटेरियल को हमें डिस्पोज करने के लिए डीप सी में जियोलॉजिकल रेस्पिरेटरीज होती है, जहां पे हम इनको एक बक्से में डाल के एक कंटेनर में डाल के वहां पर नीचे जाके स्टोर करते, जैसे खदान होती है, माइनिंग का एरिया होता है, वहां पे जाके इसको इस रेडियो एक्टिव मटेरियल को वेस्ट को डिस्पोज किया जाता है। आफ्टर दैट देर आर सर्टन वाटर और अनदर लिक्विड मेटल और समथिंग विच इज यूज फॉर लिक्विड वेस्ट, विच वी कॉल इट एज अ लिक्विड वेस्ट, उसको फिल्ट्रेशन के लिए यूज करते हैं या फिर उसको हीट एक्सचेंज में यूज करते हैं। तो ये सारी चीजें जो है वहां पर हम लिक्विड वेस्ट को भी डिस्पोज करने के लिए उसे न्यूट्रलाइज करते हैं, उसमें से जो रेडियो एक्टिवनेस का जो कंपोनेंट है उसको रिमूव करते हैं और फिर उसे डिस्पोज करते हैं। ओके, देन गैसियस जो है वो क्लीनिंग सिस्टम में बेसिकली यूज होता है, जिसमें रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स जो होते हैं उसको हम पहले यूज करते हैं, उन गैसियस में जो प्रेजेंट न्यूक्लियर रेडियो एक्टिविटी है उसे रिमूव किया जाता है और फिर उसे एटमॉस्फेयर में रिलीज किया जाता है या फिर उसको डिस्पोज के साइट पे स्टोर किया जाता है। तो आई थिंक यहाँ तक ये जो पॉइंट्स है वो आपको क्लियर हो चुके हैं चैप्टर के। इससे रिलेटेड किसी ने कुछ प्रेजेंटेशन अगर बनाया है तो SYE अनएडिटेड ऑफिशियल वाले ग्रुप पे आपके CR के थ्रू पोस्ट करने को बताइए, तो आई विल जस्ट गो थ्रू इट ओनली फॉर द चैप्टर नंबर 4। ओके, चैप्टर नंबर 4 का जो PPT है वो आप क्या करो उस ग्रुप में शेयर करो, ठीक है, और ऑफिशियल में आपने किया ही होगा तो ऑफिशियल में भी कर दो। कौन सा वाला? SYE अनएडिटेड के ग्रुप में, तो CR के पास है उसका एडमिन राइट, तो CR के थ्रू उसको वहां पे सेंड करो, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। फॉर दिस पर्टिकुलर चैप्टर नंबर 4 वी विल बी हैविंग अ चैप्टर नंबर 4 अमित का क्या हुआ? ओके, तो चैप्टर नंबर 4 जो है वो चैप्टर नंबर 5, ये दो तो है, इसके बाद हमारे टेस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से वी विल बी हैविंग चैप्टर नंबर 7, जिसमें लोड कर्व, लोड ड्यूरेशन कर्व का जो PPT है वो स्टूडेंट का प्रेजेंटेशन देखते वक्त मैंने एक्सप्लेन किया था, तो उसको एक बार उससे गो थ्रू करना है आपको। देन इकोनॉमिक्स ऑफ पावर जनरेशन क्लास में डिस्कस किया था, बेस लोड पीक लोड पावर स्टेशन क्या है वो भी डिस्कस किया था, हाइड्रोथर्मल कोऑर्डिनेशन ये भी डिस्कस हुआ था, एनर्जी कंजर्वेशन बाकी है और सिलेक्शन ऑफ साइज एंड नंबर ऑफ जनरेटर ऑन द बेसिस ऑफ लोड ये बाकी है। तो इसको हम कल चाहिए तो कल एक ऑनलाइन लेक्चर और ले सकते हैं, उसमें मैं आपको बताऊंगा, या फिर एक वीडियो लेक्चर का लिंक भी है अवेलेबल, उसके थ्रू भी आप इसको स्टडी कर सकते हो। आफ्टर दैट वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द फिक्स्ड कॉस्ट, सेमी फिक्स्ड कॉस्ट, रनिंग कॉस्ट, इंटरेस्ट, डिप्रिसिएशन, स्ट्रेट लाइन मेथड, ये सब हमने क्लास में किया है, और इसमें से इंपॉर्टेंस ऑफ हाई लोड फैक्टर ये पॉइंट वैसे तो डिस्कस किया था, बट
कुछ लिखवाया नहीं था कि हमने डिस्कस किया था कि अगर आप 100 किलोवाट या 100 मेगावाट जनरेट कर रहे हैं और 100 मेगावाट आपका बेचा जा रहा है तो आपका लोड फैक्टर जो है वो हाईएस्ट है, हाईएस्ट है, तो वो जितना हाई रहेगा उतना आपको मॉनेटरी बेनिफिट होगा। तो ये भी पॉइंट्स है, वो हम कल के लेक्चर में कवर करेंगे। सीआर है यहाँ पर, तो ध्यान में रखो कि ये जो जितने भी पॉइंट्स मैंने अभी बताया कि 8.4 फिर 7.6 और 7.3, ये तीन पॉइंट हम लोग कल के ऑनलाइन लेक्चर में डिस्कस करेंगे, या अगर प्रीवियस लेक्चर का आपको अगर लिंक मैं शेयर करता हूँ गूगल क्लासरूम में तो उसके थ्रू भी आप उसको गो थ्रू कर सकते हैं। बट आई होप आज का सेशन कैसा लगा आपको। एनीवन वांट टू शेयर अ फीडबैक और समथिंग जस्ट लेट मी नो।